दोस्तों आप लोगों ने दिवाली हो या फिर कोई शादी के दिन उस टाइम आतिशबाजी के लिए न जाने कितने महंगे महंगे और कितने बड़े बड़े पटाखे जला देते होंगे जो आसमान में जाते ही अपनी जलवा बिखेर देते हैं। चाहे पटाखे की मदद से किसी की तस्वीर बनाना हो या फिर रंग बिरंगी फूलों की नजारा आसमान में बिखेरना हो, आजकल इस तरह के पटाखे मिल ही जाते हैं। लेकिन आज आपको दुनिया की सबसे लंबी पटाखा दिखाने जा रहा हूँ जिसकी लंबाई 16,000 फीट थी। ये पटाखा एक सीढ़ी के रूप में बनाया गया था जिसे लैडर ऑफ हेवन के नाम से भी जाना जाता है। इसको बनाने वाले आर्टिस्ट का नाम था काई गोकियांग। इसे चाइना में बनाया गया था। दोस्तों आपने अपने लाइफ में सबसे महंगा कौन सा पटाखा जलाया था, कमेंट में जरूर बताइएगा।